नेक्स्ट जो स्केरी फैक्ट है वो है स्नोइंग। यस, आपको लगता होगा कि ये स्केरी नहीं है, बट इट कुड बी स्केरी फॉर अदर्स। क्योंकि इसमें क्या होता है, जो हमारा थ्रोट होता है, हमारा जो गला होता है, उसकी मसल्स जो होती है वो एक जगह पर अटकी हुई होती है और वहीं पर अटकते हुए वाइब्रेट कर रही होती है। तो ऐसे में क्या होता है, सांस लेते हुए जब ये इस एक ही जगह पर वाइब्रेट कर रही है तो एक साउंड निकलती है जिसे हम स्नोज कहते हैं। ये उस इंसान के लिए स्केरी नहीं हो सकता है जो ये एक्सपीरियंस कर रहा हो, बट द थिंग इज ये उनके लिए स्केरी हो सकता है जो उस इंसान के आसपास सो रहे हो, क्योंकि ये जो उनकी नींद में भी बाधा डाल सकता है और ऐसे में उन्हें बहुत सी बीमारियां भी हो सकती है। इसका क्योर है थ्रू मेडिकेशन एंड आयुर्वेदा।